आवाज जी सरकार तक पहुँचानी है, टेबल टॉक पर आवे, सरकार गल करे तो बंदी सिंह की जी वाजब मंग उन्होंने रिहा किया जाए। पर अज का जोड़ा माहौल बनया इन किमें देख रहे हो? या पंजाब नूं बचा लेना या तबाह करा लेना, इसका जिम्मेवार सीधा सीधा भगवान तुमान होएगा। ਤੇ ਵੱਡੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਲੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕੁਛ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਭੇਜ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈ, ਵਿੱਚ ਹੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਬੁਰੇ ਹਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਦਸਤਾਰਾਂ ਉਤਰੀਆਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੁਛਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਮਸਲਾ ਕਰਨ ਹੱਲ ਨਿਕਲਦੇ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜੇ ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਸੀਐਮ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਕਰੇ। ਵਿਦਵਾਨ ਸੀਗੇ, ਲੇਖਕ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖਦਾ ਫਿਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਨਚਾਰਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਲਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਤਾ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੁਛਾਰਾਂ ਚਲਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਹਾਲਾਤ ਕਾਫੀ ਨਾਜ਼ੁਕ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹਾਈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਗੱਲ ਕਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਤੂੰ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਡਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਖਾਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਫ਼ ਹੈ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕੁੱਟੂ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਕੁੱਟਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ MLA ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਕੁੱਟਾਂਗੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਲਝਾ ਸੀ, ਆਹ ਮੁੰਡੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਵੀ ਸਮਝੌਤੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਿਆ, ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਪਾਵਰ ਕੋਈ? ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ CM ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੇਠ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ। ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹਮਾਇਤ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤਾਂ ਕਟਵਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਵੀ, ਦੇਖੋ ਉਮਰਾਂ ਲੰਘ ਗਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ? ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੇ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ CM ਹਾਂ। ਅੱਜ ਤੱਕਰ ਜੇ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ ਕੁਛ ਬਚਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਬਚਿਆ, ਜੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਪੁੱਛਣਾ? ਹੱਲ ਹੈ ਕੀ? ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਚੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ, ਟੇਬਲ ਟਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮੰਨੀਏ ਵੀ ਗੱਲ ਚੱਲੂਗੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ। ਹੱਲ ਇਹ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ MLA ਦੇ ਛੱਤਰ ਪਰੇਡ ਕਰੋ ਅਤੇ ਰੋੜੇ ਮਾਰੋ, ਮੇਰੀ ਕੱਟੀ ਨਾ ਇਹ ਵੀਡੀਓ, ਮੈਂ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਹੋਇਆ ਬੋਲਦਾ। ਸਹੀ ਹੈ ਗੱਲ ਨਾ? ਆਹ ਬਾਪੂ ਵਰਗਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ, ਇੱਧਰ ਕੈਮਰਾ ਦਿਖਾ ਬਾਈ, ਮੈਂ ਬਾਪੂ ਗੱਲ ਸਹੀ ਕਹੀ ਹੈ ਨਾ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਭੋਗਲ। ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਕੌਮੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਨਾਜ਼ੁਕ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੌਮੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਹਰੇਕ ਵਾਰੀ ਦੀ ਤਰੀ ਇੱਕ ਜੱਥਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ 31 ਮੈਂਬਰਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੁਛਾੜਾਂ ਵੀ ਹੋਈਆਂ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਮੋਰਚੇ ਤੋਂ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਭਜਾਇਆ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਕਤ ਭਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਮਾਤਾ ਵੀ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀ ਕਿ ਵਾਜਬ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਅੱਜ ਬਣੇ ਉਹ ਬੜੇ ਨਾਜ਼ੁਕ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਨਵੀਰ, ਜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਮੋਰਚਾ ਬੜੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ, ਇੱਕੋ ਮੰਸ਼ਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ, ਟੇਬਲ ਟਾਕ 'ਤੇ ਆਵੇ, ਸਰਕਾਰ ਗੱਲ ਕਰੇ ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਜਬ ਮੰਗ ਆ ਉਹਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ, ਇਹਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਨ ਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਥੇ ਵੱਡੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਲੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕੁਛ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਭੇਜ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈ, ਵਿੱਚ ਹੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉੱਪਰ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਦੇ ਨੂੰ, ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ CM ਹੈ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਡਰਾਮੇ ਉਹ ਕਰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਸਭ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਿਆ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਕੀ ਅੱਜ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੋਈ ਟੇਬਲ ਟਾਕ ਕੋਈ ਟੇਬਲ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ? ਚਲੋ ਮਸਲਾ ਕਰਨ ਹੱਲ ਨਿਕਲਦੇ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜੇ ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ CM ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਕਰੇ। CM ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ CM ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰੇ।
उत्थे जाके करने की लोड़ है। पंजाब दा मुख्यमंत्री तो इस वेले इन्वेस्ट पंजाब दे तहत वख-वख मुलाकातां करदे फिरदे हो, कहिंदे वी पंजाब च इन्वेस्टमेंट लियाउणी। पहलां मैं एक मिनट पूरी गल कर लां, उस ती मैं आउणा गल। जिमें कि जिहड़ियां मीटिंगां करदा है तां बहुत कुछ करदा फिरदा, फिल्मां देखदा फिरदा। इत्थे इक साडा इक प्रोग्राम होया सीगा, बहुत सारे जिहड़े चंगे उह सीगे विद्वान सीगे लेखक सी, उहनां नूं सन्मान होणा सी, उत्थे नहीं गया। नीरू बाजवा दी फिल्म देखदा फिरदा रहा, इह तां उही नचारां वालियां गल्लां कर लग गया। गल तां साफ इत्थे है, क्योंकि जे सीएम दी हुण जिवें गल करदे आ वी इह अपने मुद्दों तों भज रहा है। ठीक है, मुद्दा की है? मुद्दा इनवैसटमेंटा करन नाल की हुई, अज पंजाब किहड़े हालातां वल वध रहा है? पंजाब अज ये देखो, पंजाब ये कहना सीगा भी मेरी जो मेरी गौरमेंट आऊ कोई धरना नहीं लगेगा। धरना नहीं लगेगा कि तू अपनी जिहड़े सैशन बुला के, अज इहदे कोल बहुमत आ, 92 MLA ने 91 MLA दे आपदे ने बहुमत आ, कि यह बुला के सैशन बुला के कोई बंदी सिंघां दी रिहाई लई गल नहीं कर सकता? कोई अपना विधानसभा दे विच कोई मता पास नहीं कर सकता? सब कुछ कर सकता। पर एक गल मैं साफ कहना, गल जिहड़ी सुन नूं समझ लैनी चाहीदी है, जिहड़ा भगवंत मान मुख्यमंत्री है, यह सिख कौम की बहुत घट गल करता। यह सिख कौम के मैनू यह लगता भी जिस तरह यह गल लगती जी, मैंने यह लगता भी जिवें दिल्ली के प्रभाव हेठ उही कामरेडां वाली गल्लां करी जांदा, उही जिहड़ी दिल्ली के जिवें कि दिल्ली के जो राजनीतिक लीडर चाहते हैं पंजाब नूं खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि दिल्ली की हमेशा तो पंजाब ते अख माड़ी रही है। हुण जिवें RSS संघ है, वह केजरीवाल नूं भी उभार रहा, वह बहुत सारा केजरीवाल बयान दिंदा कि साडा जिहड़ी भारतीय करंसी आ उहदे उपर, वह RSS दे कहण ते बयान दिंदा कि उहदे उपर करंसी दे उपर जिहड़ी अपनी लक्ष्मी माता दी ते गणेश दी फोटो लगनी चाहीदी है। इस तरह पता लगता भी केजरीवाल की किन्नी उस दी निडरता है। पर केजरीवाल वर्गे ये चीज़ साबित होंदी है कि जिहड़ी कि दिल्ली राजनीति चाहती है, उही भगवंत मान सारी राजनीति से कर रहा है। सिखां दी गल क्यों नहीं कर रहा भगवंत मान? आपकी कौम की गल क्यों नहीं कर रहा? आर्थिक हालात सुधार, ये तो चीज़ देखो पंजाब को है कि नहीं? पंजाब किड्डा अमीर सूबा तो कितने लिया के खड़ाई खड़े हैं? पंजाब दुनिया का सब तो अमीर सूबा है, इतने आर्थिक हालात ये तो सुधर ही जाएंगे, पर जिहड़ियां मेन मंगा ने पंजाब दी उन्हां मंगा ते आओ। अज चंडीगढ़ दे विच सानूं जाके कुट्टा गया, चंडीगढ़ है ही पंजाब दा, गल कर चंडीगढ़ दी। तू जे तेरे च हिम्मत आए सानूं चंडीगढ़ दे विच सानूं लिजा के उत्थे डांगा ना कुट्टा गया, बिना मतबल तो, जिहड़ा कि आप सारा माहौल सिरजा गया, सिरज के आप ही जिहड़ा सारा कुछ करा रहे हैं। मैं ये गल प्रशासन नूं भी कहना चाहुंदा ते भगवंत मान नूं भी कहना चाहुंदा, हुण असीं तुहाडे तों प्रशासन तों असीं बड़ा टाइम डांगा नहीं खावांगे, ये गल साफ है। जे सानूं प्रशासन कुट्टू, असीं तुहाडे प्रशासन नूं भी बराबर कुट्टांगे ते तुहाडे MLA नूं भी बराबर कुट्टांगे, ये गल क्लीयर है। असीं हुण बड़ा टाइम डांगा नहीं खाणियां। जदों मैनूं पता लग्गिया भाई, मैं वीडियो देखी, मेरा कोई मैं किसी काम के उलझा हुआ सी, आह मुंडे मेरे नाल आए ने, असीं उह काम छड्ड के उत्थे ही पता लग गया भी अज चंडीगढ़ दे विच माहौल खराब हो गया। ये हर एक इंसान का फर्ज है। इतने मोर्चे के जलों पंजाब के जिन्हें पंजाब के लोग ने, मैं वीडियो देख के पहुंचा तो सब का फर्ज है। मैं क्या जे सू प्रशासन साढ़े भाइयों को कुट रहा उत्तर अभी बराबर कुटा, ये गल भगवंत मान भी चेतावनी, उन्होंने MLA भी चेतावनी है, जे तुम साढ़े तो डांग भरावे अभी बराबर डांग भरावे, अभी हूँ नहीं रुकेंगे। ये गल क्लीयर तुम हालात इदा के क्यों लगते कि टेबल टॉक से क्यों नहीं आ रहे? उही तो गल करता भी जे टेबल टॉक से नहीं आ रहा, साढ़े कोई गल नहीं कर रहा, लिया के साथ उपरों डांगा भराइया जाने ने, असं भी फिर बराबर बढ़ा भरावे, मसले का हल कर। तू पंजाब का मुख्यमंत्री है, सब कुछ कर सक, तू सेंटर अगे तू मंग रख सकदा, जे तू विधानसभा दे विच मता पाउणा, गल पूरी विश्व दे विच जाऊगी, पूरे इंटरनेशनल मीडिया च जाऊगी कि पूरा पंजाब, जे पंजाब दा CM ये मंग करूगा भी हाँ वो अपना इस चीज़ से मत भी इन्हों बंदी सिंह छड्डिया जाए, तो फिर पूरा पंजाब मंग करूगा। ठीक है, जो पंजाब दे CM ने मंग कर ली, गौरमेंट ने पंजाब दी ने मंग कर ली, तो सेंटर गौरमेंट भी झुकूगी। ये गल ये तो देख रहे हैं भी, मन के चलो वो जिमें कि सानू मोदी परख के देखता सी ना, जिमें असी आप अंदोलन के मैं जिंदगी सब तो वड्डा अपना अंदोलन देखा भी, ये उठते ने गे, ये भजते ने गे, इतों इन च कि कदम है। ये गल क्लीयर है, साफ है। जदों ये मोर्चा लग ही हूँ, जिहड़ा लग गया जिहड़ा मोर्चा हूँ साडे वल्लों, साडे सारियां जथेबंदियां हूँ इत्थे वड्डा समर्थन हो रहा, सब दा सब आ रहे नेगे। हुण इह तैनूं पता भी धौण चों किला कढ के मुड़नगे। पहला फर्ज तेरा, तू पंजाब दा CM है, सानूं पता कि इहदे विच सेंटर गौरमेंट आ, जिहड़ी सेंटर गौरमेंट दे सारे आ, जे सेंटर गौरमेंट चाहे तां इक दिन दे विच रिहा कर दे, पर जदों तूं प्रभाव पावेंगा तेरी गौरमेंट प्रभाव पाऊगी, फिर जाके सुट्टणगे। पर इह नहीं चाहुंदा, क्योंकि अंदरों ना जिहड़े RSS संघ वर्गे जिन्ने भी दिल्ली के राजनीतिक लीडर ने, वो साडे लीडरां नूं छड्डना नहीं चाहुंदे। क्यों नहीं छड्डना? मैं एक माड़ा जिहा इत्थे जरूर गल पुछनी चाहांगा, तुहानूं लगदा कि भगवंत मान भी समझौते तहत ही मुख्यमंत्री बणिया, अपने हाथ पावर कोई नहीं? ये मैं तैनूं इहदी गल जे तूं आई पुछना चाहुंदा, इहदी गल समझ लै, तूं सुण लै पूरी गल। हुण जिवें समझौते तहत मुख्यमंत्री बणिया भगवंत मान, मैं ते लखा इकट्ठे होंदे सी अंदोलन तो पहला। भगवंत मान ने एक बार तो उहदी मासी दा मुंडा सीगा भेजा साडे कोले, बरनाले मीटिंग करके गया सीगा, पुछ ले चाहे गल
ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਮਾਸੀ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸੀਗਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ 15 ਦਿਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ 15 ਤਰੀਕ ਸੀ ਉਦੋਂ 15 ਤਰੀਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜੇ ਤਾਂ 15 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਿਹਰਾ ਲਾਤਾ ਜੇ ਨਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਿਹਰਾ ਲਾਇਆ ਕੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨ ਹੋ ਲੱਖੇ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਸਮਰਥਨ ਦਿਓਗੇ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਿਓਗੇ ਲੱਖੇ ਨੇ ਜੀ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰਤੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਣਾ ਸੀ ਤੇਰਾ ਬੇਸ਼ਰਤ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਸਮਰਥ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਚੋਣ ਲੜਨੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਚੋਣ ਲੜਨੇ ਤੂੰ ਚੋਣ ਲੜ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ਰੇਆਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰੇ ਵਰਗੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਨਾਮ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਮਾਰੇ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੀਗਾ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਾਮਯਾਬ ਕਾਬਜ਼ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਭਜਾ ਲਏ ਇਕੱਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭਗਵੰਤ ਬਚਿਆ ਵੀ ਭਗਵੰਤ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਿਉਂਕਿ ਭਗਵੰਤ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਖੜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਭੱਜ ਗਏ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਖੜਾ ਰਿਹਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮੋੜ ਲਈਏ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ 76 ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰਾਈ ਜਾਈਏ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੀਐਮ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਲਾ ਦਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੇ ਦੇਖੀਏ ਹੋਰਾਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅਕਸ ਸਾਫ਼ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਦੇ ਉਠਾਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਉੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਵੱਡੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚੁਣ ਲਿਆ ਜੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ 2017 'ਚ ਇਹਨੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਪਾਈਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਲਾਏ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਲੇ ਤੋਂ ਕੁੱਕੜ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 5-7 ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ MLA ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਸਤ ਹੈਗੇ ਨੇਗੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਨਾਮ ਆਉਂਦਾ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਵੀ ਬੇਅਬਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪੰਥ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਖੁੰਝੇ ਲਾਤਾ ਜਦੋਂ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੈਕਸ ਬੋਰਡਾਂ ਕਢਾ ਕੇ ਲਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਇਆ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਖੁੰਝੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਇੱਥੇ ਪਰ ਚੱਲ ਕਿਹਦੀ ਰਹੀ ਆ ਇੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਅਤੇ ਰਾਘਵ ਚੱਡੇ ਵਰਗਾ ਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਆ ਨਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇਖੀ ਆ ਕਿ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਆ ਕਿੰਨੀ ਇਹਨੇ ਦੇਖੋ ਪਾਵਰ ਤਾਂ ਪਰਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਾ ਰਾਘਵ ਚੱਡੇ ਦੀ ਹੈ ਪਰ ਇਹਨੇ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਐਮ ਦਾ ਬਿਆਨ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ ਬਿਆਨ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਦਿਖਦਾ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਛਿੱਤਰ ਖਿੱਚ ਲਿਆ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਇੱਥੇ ਛਿੱਤਰ ਖਿੱਚ ਲਿਆ ਅੱਜ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹੀ ਬਿਆਨ ਬੂਨ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੋਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਐਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸੀਐਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੇਠ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਪਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਬਾਈ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰ ਵੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਆਪਣਾ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇੰਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੋਈ ਵਾਜਬ ਮੰਗ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਭੋਗ ਲਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁਣ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਆ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹਮਾਇਤ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤਾਂ ਕਟਵਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਦੇਖੋ ਉਮਰਾਂ ਲੰਘ ਗਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਇਹ ਪਤਾ ਕੀ ਗੱਲ ਆ ਬਾਈ ਜਦੋਂ ਪਾਵਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜਦੋਂ ਪਾਵਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸੀਐਮ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸੀਐਮ ਹਾਊਸ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ 2 ਵਾਰੀ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸੀਐਮ ਹੈ ਸੀਐਮ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਉਹ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ 10-20 ਤਾਂ ਨੌਕਰ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇਗੇ ਸੀਐਮ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸੀਐਮ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸਲੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵਰਗੇ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਐ ਵੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੰਨੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਲਾਏ ਘੁੰਮਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਗਣਾ ਤਿੱਗਣਾ ਜਿਹੜੀ ਸਕਿਉਰਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਥੇ ਸੀਐਮ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਕਟਾਪਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਕਟਾਪਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸੜਕ 'ਤੇ ਲੰਘਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਕੈਮਰੇ ਲਾ ਲਿਓ ਜਦੋਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਉੱਥੇ ਨਿਕਲਣਾ ਪਤਾ ਵੀ ਮੋਹਾਲੀ ਵੀ ਦੀ ਵਾਂਗੂ ਸਾਰਾ ਮੋਹਾਲੀ ਜਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਜਾਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕੋਈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਫਰਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਇਹਦਾ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਪੰਜਾਬ
इहनू इह गल नजर ही नहीं आ रही भी 90% कुर्बानियां असीं दित्तियां। अज तिकर जिन्ने भी इह साडे पंजाब दे बणे नेगे इन्हां ने पंजाब दी साडी कौम दी पिट्ठ 'च सुरा मारिया। अज तिकर इक्को इक साडा सिख राजा कामयाब होया महाराजा रणजीत सिंह। महाराजा रणजीत सिंह ने साडे राज दे विच महाराजा रणजीत सिंह दे राज दे विच किसे मंदिर दी किसे मस्जिद दी किसे धर्म दी बेअदबी नहीं हुई। इन्हां दे राज दे विच साडे सिखां दीआं पग्गां लत्थियां साडे जिहड़े कौमी योधिआं दी जिन्हां दी वी गल कर लो साडी कौम नाल पूरा धक्का होया। कुर्बानियां सब तों वध असीं दित्तियां पर धक्का सब तों वध साडे नाल हो रिहा। इह गल्लां हुण इत्थे बहुत सारे राजनीतिक लीडर इह गल्लां कहिंदे ने अत्तवादी ने जी। हुण इह अत्तवादी कहिण वाले कौण ने जिहड़े बंदी सिंघां नूं अत्तवादी कहिंदे नेगे जां जिहड़ा साडा गुंगा मुख्यमंत्री नहीं बोल रिहा साडे बंदी सिंघां दी रिहाई लई नहीं बोल रिहा। इहनां नूं पता कि जे हवारे वर्गे बाहर आउंदे नेगे चंगे जिन्हां ने कि अपने पंजाब नूं बचाउण लई 27-27, 30-30 साल, 35-35 साल जेलां दे विच लाते भी जे कि वह बाहर आ गए तो साढ़े वर्गे जिहड़े असीं नचार आ जिहड़े सीएम बन गए जिहड़ियां अनमोल गगन मान वर्गियां चुटकियां मारदियां हुंदियां सी असीं 5 मिंट च MSP दे देंगे असीं ये कर देंगे जो कर देंगे जिन्हां नूं कोई अकल नहीं सी वह मन के चल कैबिनेट मंत्री बन गए सीएम बन गए। जे कि इहो जिहे बंदे जिन्हां ने पंजाब प्रस्ती गल करी जिन्हां ने अज तकर पंजाब दी पाणियां दी राखी करी पंजाब दीआं पग्गां नूं बचाया अज तकर जे कोई पंजाब दे विच थोड़ा मोटा कुछ बचिया तां उहनां करके बचिया जे वह बाहर आ गए तो फिर इहनां नूं किहने पुछणा अगवाई वो करनगे तो कौम सारी कट्ठी होगी। यही मान लीए कि सियासत दे विच आउण तों बाद कुर्सी प्यारी हो जाती है पंजाब दे मसलां दा कोई फिकर जी बिल्कुल जिहड़ा भगवंत मान इह गल्लां कहिंदा हुंदा सीगा वी हरसिमरत कौर कोले इन्ना सोना है अज तक दे चलो उहदे कदे सोना पाणी देखिआ इहदी मां दे ऐ देखो पूरियां बाहवां सोने नाल भरियां हुंदियां ने इहदे घर वाले दे तुसीं देख लिओ सारा किन्ना उहदे सोना इन्ना लप्पिआ हुंदा इहदी भैण अज ठीक है साडी वी भैण है इहदी वी भैण है पर अज दी भैण दी अज पटियाले 'च फुल चलदी इहदी भैण तों बिना पत्ता नहीं झूलदा पटियाले दे विच जिहड़ी इहदी भैण गल्लां करदी हुंदी सी बेचारी मैं कहना जिहड़ा भी कोई कुछ हुंदा इहदी भैण दे कहण ते कम हुंदा अज सिद्धू मूसेवाले दी माता इह धरने दे विच आ के गई है बई ठीक है। सिद्धू मूसेवाला तुहानूं इह पता कि दुनिया दा एड्डा वड्डा स्टार सीगा अज उत्थे इक बंदा बैठा जिहड़ा कि पटियाले दे विच जिहड़ा इक पत्रकार आ बलतेज पन्नू इन्हां दा तुसीं देख लिओ पटियाले दे विच वड्डे वड्डे होल्डिंग बोर्ड कढ़ा के लाए हुए नेगे बलतेज पन्नू किड्डा वड्डा लीडर आ ते मीडिया इंचार्ज आ। अज बलतेज पन्नू ने सिद्धू मूसेवाले दी जिहड़ी सिक्योरिटी लीक करन दे विच उहदा सब तों वड्डा हत्थ बलतेज पन्नू दा उहदी माता इह गल कहिंदी है वी मेरे पुत नूं मरवाउण दे विच सब तों वड्डा हत्थ बलतेज पन्नू दा। अज इन्हां ने कोई बलतेज पन्नू ते कार्रवाई नहीं करी गल्लां सिर्फ और सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा असी बिजली फ्री करती सी जी ये फ्री करती असी ये फ्रीआं दे विच सानूं तां पंजाब नूं डोबिया जा रहा जिहड़े फ्री वाले ये लालच दे रहे ने पंजाब तुसीं ये देखो पंजाब दे विच होना की चाहिदा सब तों वड्डी गल है पंजाब दे विच होना की चाहिदा जे ये पंजाब जिन्हें भी ये नचार MLA बने हुए ने जिन्हें भी लीडर बने हुए ने मेरी गल ध्यान नाल सुन लैन पंजाब उपर किवें जा सकता है पंजाब तरक्की किवें कर सकता पंजाब पूरी दुनिया का एक सब तो उपजाऊ सूबा है जिहदे कोल कुदरती पानी कुदरती मिट्टी पंजाब कोल है थोड़े नाल राजस्थान लगता थोड़े नाल हिमाचल लगता राजस्थान दे विच रेता हिमाचल दे विच वड्डे वड्डे पहाड़ ने। अज कोई भी नौजवान पंजाब दे विच रहण नूं तैयार नहीं सारे नौजवान बाहर पंजाब छड़ छड़ भजी जांदे नेगे तुसीं इह देखो भी पंजाब दे विच जिहड़े साडे नौजवान पंजाब छड़ के बाहर कनेडा अमरीका दी धरती जा रहे हैं उत्थे कम की कर रहे हैं ट्रकिंग का कम जाए कर रहे हैं जां स्टोरां दे उपर कम कर रहे हैं। जे पंजाब दी अज तकर कोई भी सरकार चंगी बने जे कोई पंजाब प्रस्ती गल करन वाली गल बने तां पंजाब दुनिया ते राज कर सकदा जिहड़ा कि दिल्ली कटड़ा नैशनल एक्सप्रैस हाईवे ये सेंटर गौरमेंट बना रही है पता क्यों बना रही है ये व्यापार पंजाब दे विच ये तां शुरू करनगे पर अज तकर किसी की जरूरत यह नहीं पई कि असी कोई पाकिस्तान वाला साडा वाघा बॉर्डर खिला दिए अटारी बॉर्डर खिला दिए इतों की व्यापार शुरू करिए बई की जिहड़ा साडा अनाज आ पाकिस्तान दे विच आउंदा नहीं आउंदा घूम के आउंदा उत्तों बंदरगाह तों जांदा पहला बॉम्बे जांदा साडा दुबई दे इधर सारा साडा माल साडा पंजाब दा आउंदा जिहड़ा जिन्ना भी चौल है साडा अरब कंट्री वी साडा चौल जांदा साडे पंजाब दा चौल जांदा साडा अनाज जांदा वह आउंदा ते इतों दे नहीं जा सकदा इतों दुबई किन्नी नेड़े आ हुण तुसीं फर्ज कर बंदरगाहां ते भी तो माल चेक हो के जांदा ही आ उत्थे भी तां इत्थों भी तां चेक हो के जा सकदा है वो बंदरगाहां तुहानूं पता ना किन्हां दीआं ने सीधे तौर ते प्राइवेट घराणा नूं ही गल ते आउणा भी जिहड़े अडानी वर्गे ने गिआ अज अडानी दा की हालात अज अडानी दा हुण तुसीं देख लै भी उह दुनिया दा साडा दूजे तीजे नंबर दा साडा अमीर बंदा हो अडानी वर्गे नूं तां अमीर करन दे सेंटर गौरमेंट तां लगी हुई आ उहनां सेंटर गौरमेंट दी गल ना कर मैं सेंटर गौरमेंट दी घट गल क्यों करदा क्योंकि उहनां दी तां अख पंजाब नूं खतम करन ते उह तां साडे दुश्मन ने मैं नहीं जिन्ने जिहड़ी भी सेंटर गौरमेंट आ जिस बेशक कांग्रेस आ जाए बेशक भाजपा आ जाए वह पंजाब की दुश्मन रहूगी रहूगी क्योंकि उन्होंने एजेंडे होर ने गे उन्होंने एजेंडे होर ने गे
तो दुश्मन रहने ही रहने, पर गल तो इन्हों की करदा जे ये पंजाब के जिन्हें भी लीडर नेगे जां जिहड़े पंजाब दे जिवें हुण इन्हां ने भगवंत मान वर्गिआं ने जिहड़े पंजाब दे साडे लाए नेगे राजसभा मैंबर लाए नेगे जिवें भगवंत मान कहिंदा हुंदा कि हुण इह भगत सिंह दा बहुत वड्डा पैरोकार बणदा हुंदा कि जी भगवंत मान दी बन्न के उहदी भगत सिंह वाली बन्न के पग भगत सिंह बणिआ फिर वी मैं रूलों नूं बहुत फॉलो करदा। हुण जिहड़ा इहने इह बणिआ हुण जिन्ने राजसभा मैंबर पहलां पंज राजसभा मैंबर लाए नेगे वो पंजे दे पंजे किन्ने अमीर बंदे लाए नेगे, सारे अमीर बंदे ने ना लवली यूनिवर्सिटी की गल कर ला जा अपना हरभजन सिंह की गल कर ला आह अपना जिहड़ा इत्थों लुधियाणे वाला उहदी गल कर ला, सारे सारे अमीर बंदे ने ना भगत सिंह का नारा सीगा इनकलाब जिंदाबाद भी सामराज आ जिहड़ा वो मुर्दाबाद आ, सामराज भी आम लोग उपर होने चाहिए ने, सामराज के बंद ने उन्होंने इन्हें पंज राजसभा मैंबर लाए ने, सत्त बा दो बाद चला सत्त लाते कि वो सत्ते दे सत्ते राजसभा मैंबर कोई अजिही पंजाब की गल कर सकते हैं कि कोई साडा पंजाब का अटारी बॉडर खुले पंजाब का व्यापार इधर ही शुरू होवे जां कोई बंदी सिंघां लई कोई पंजाब के मुद्दे पर गल कर सकते हैं, वो कि साडे ते सामराज ने लिया के सिर ते नहीं बिठाया भगवंत मान ने इस गल का जवाब देवे, सामराज बाद साडे सिर ते ने लिया के बिठाया, ये आ कि अज जे प्रभाव आ जे ये तो केजरीवाल का प्रभाव आ राघव चड्ढा दिल्ली वाले का प्रभाव आ तो उन्होंने लत्त मारे यार उस राज उन्होंने कुर्सी लत्त मारे तो जे लत्त मारूगा तो पंजाब के लोग वो लोग ने गे मैं कहना इनू इनू बहुमत के नाल कि बिना वोटों के पाए तो कि ना राजगति से बिठा देना पंजाब के लोग वो ने गे तू करके दिखा कुछ पंजाब अखीर तो जे आप गल करिए हल है कि हुण जिस तरीके गल चल ही नहीं रही किसी पास टेबल टॉक शुरू हो फिर तो असं मनीए भी गल चलूगी किसी पास हूँ जब टेबल टॉक ही नहीं हो रही गल तो नहीं रही हल मैं तुम्हें दसदा सब तो पहला तो हल ये है कि इतने तक साडा धरना चल ही रहा पिंडां दे विच जदों भी इन्हां दा MLA जांदा भाई इन्हां दे इहदी वार्डिंग सीगी भी रोड़े मारो इन्हां दे हल ये है इन्हां दे MLA दे छत्तर परेड करो तो रोड़े मारो मेरी कट्टी ना है वीडियो मैं बजवाती होया बोलदा इन्हां दे रोड़े मारो इन्हां नूं घेरो भी तुसीं टेबल टॉक करन नूं तुसीं क्यों नहीं कोई तैयार इन्हां नूं जिवें इह गल्लां करदे सी उवें ही होणियां चाहीदियां ने गियां हाल ये यही है भी तुम सुनो असी MLA असी MLA वोटा पाइया ने बई 92 MLA ने चुन के भेजे ने गे है असी जिहड़ियां जिहड़ियां पंथक पार्टी की पंथ की गल करन वाले उन्होंने 3 MLA खुंज परा मारी पिछे मारी चला के वह पार्टी हुण इन्हां दे MLA घेर के इन्हां सतरौल फिरनी चाहीदी है जिहड़ियां अनमोल गगन मान वर्गे जिन्ने भी मंत्री ने गे जिथे भी ये डिगदे ने गे जिथे जे साडी नहीं गल करदे तां ढा लो बस गल इक्को ही है साडे जिन्ने भी असी पिंडां दे विच असी क्योंकि देखी सही है गल ना आ बापू वर्गा नूं पुछ ला इधर कैमरा दिखा भाई मैं बापू गल सही कही है ना हां पता की है इधर सानूं जाण दी जरूरत नहीं गी हां इन डांगा खांदे ने इन्हां डांगा मारिए पिंडां में जाइए इन्हां नूं घेर जे इन्हां घरां च मार के जुत्तियां बार बार कढ़िए सारे लोकां नूं कहिए भी इत्थे पहुंचो ते तां गल जल्दी है इत्थे भी कोई पिंड च MLA आउंदा उहनूं गंगसर दा मोर्चा मोर्चा लगा पंजाब बंदे तुरदे सी अपने काल तख्त साहब तो ते गंग साहब दा जग 5000 दा जथा बन जांदा सी पैदल तुर के जांदा सी ते नासां बंद करतियां सी फिर एहो जिहड़े साडे राज कर रहे जिवें नहरू उत्थे आया नहरू 2 दे रात जेल च रहा महात्मा गांधी आया एक मौलवी की हैगा सी अपना इन्हां दा मुसलमानां दा उह भी आया हाता इन्हां नाल जुर्म होया इह होणा चाहीदा चाबियां लईयां माफ़ी मंगाई तो गुरु ग्रंथ साहब का खंडन किया फिर उत्थे खंड पाठ करा के सारे उत्थे आए ये बिल्कुल सही बेटा बहुत अच्छी गल है बहुत वधिया गल है इसके तौर ते हुण जवाबदेही तय करनी बिल्कुल भाई मेरी गल सुन असी भाई MLA चुने ने असी कादे कत्तर चुने ने गे जिहड़ी पंथक दी इक गल क्लियर असी बापू आपां बादलां नूं वोटां पाउंदे नहीं रहे आपां कहिंदे वी साडी पंथक पार्टी आपां पिछे मारी जावां चक्के बंदे वी रहे कि नहीं बंदे वी रहे ने गे ते हुण जीरो करती भाई की असी इन्हां नूं वोटां पाईयां ने असी इन्हां नूं जिताया MLA दा फर्ज नहीं बणदा कोई MLA दा बोले यार जीरो करती कोई MLA दा बोले हुण जे असीं कांग्रेस तो ये चीज़ असीं कहीए भी कांग्रेस साडी पंथ गल करू नहीं करदी हुण कांग्रेस ने साडे दा कांग्रेस दा साडी दुश्मन रही आ राजे बड़ेंग वर्गे साडे दुश्मन ने गे ओह सिख कौम दे मैं साफ गल कहना राजा बड़ेंग जे मैं राजे बड़ेंग नूं चैलेंज भी करदा जे उहनां नूं राजा बड़ेंग इहनां नूं साडे जिहड़ी कांग्रेस आ सारी जिहड़े साडे बंदी सिंह इहनां नूं अतवादी कहिंदी आ मैं चल चल तू मैं मान लैना भी तू अतवादी ने तुहाडे कहण ते मान लैना साडे लई तां हीरो ने इह पर राजा बड़ेंग ने की साडे गुरु ग्रंथ साहिब दी बेअदबी होई आ कांग्रेस विरोधी तेरा विरोधी धिर का नेता प्रताप बाजवा ठीक है कि प्रताप बाजवे ने कोई साडी गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी जी इन्नी हुई असी 8 साल हो गए सानू उसका इंसाफ मंगदा नूं है कि कोई प्रताप बाजवे ने इत्थे चंडीगढ़ के लिया के जां दिल्ली के कोई गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी लई प्रोटेस्ट करिया असी किवें कह देंगे साडे सिखां दे उह पक्ष दे ने साडे सिखां दी कौम की गल करनगे साडे गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी होगी साडी इष्ट की बेअदबी होगी कांग्रेस ने कोई मूंह टट्ट उहनां दी कोई गल कीती होवे
कुछ भी किया हो। अज हरसिमरत कौर बादल का बयान है, अज लोग सभा के बयान दता, उन्हें पता की बयान दता, एक मिनट मैं तुम्हें दिखाऊंगा, आ पढ़ ला तू एक मिनट। हरसिमरत कौर का बयान यह है, कहिंदे जिहड़ा बलात्कारी साध आ, आ दिखा आ देख, कहिंदे जिहड़ा बलात्कारी साध आ, कहिंदे जे उहनूं परोल दित्ती जांदी है, कहिंदे भी जिहड़ियां धीआं भैणां दीआं इज्जतां ने, कुड़ियां दीआं इज्जतां ने, कुड़ियां असीं किवें बचावांगे, हरसिमरत कौर बादल उत्थे बोली आ। हैं हुण मैनूं इह गल दस, हरसिमरत कौर बादल जिहड़ियां जिन्हां इन्हां ने सरसे वाले साध नूं काल तख्त साहिब तों माफ़ी दवाई, इसे प्रकाश बादल ने, इसे सुखबीर बादल ने, अज उ सरसे वाला साहब जो उन्होंने पता लग गया, अज ये बिलकते ना, ये तुम जिन्हें भी एम एल ए ने गए, जिन्हें भी तुम बने बैठे हो, ये चीज़ देख लो अज किमें रो रहे हैं, ये अज किमें लेलड़ियाँ कट रहे हैं, किमें इन्हों कौम ने पिछे मारा भगा के, ये एम एल ए गल सीख लैन, इन्होंने उन्होंने सरसे वाले साहब माफ़ी दी थी, अज ये अज ये अज सरसे वाले साहब की अज वो टिप्पणियां करते हैं, तुम भी ये गल सोच लो। इस करके अज देख ला भी ये तो साढ़े गदार ने लोग, करके जेडे गदार से करके ना नवे असं चुनिया, नवे कोई गल अले पल कोई गल ही नहीं पै रही यार, कोई तो बोले यार इन्हों। मैं तुम्हें गल दसदा, जदों मन के चल सरकार बन गई, सरकार बन तो पहला भी असल राजनीति की है, हम राजनीति बारे सुन ला। मैनू भगवंत मान ने सानू बुलाया, लखे नू बुलाया, होर भी इतने 20 मुंडे ने जिन्हों आ लोग सारे बहुत नौजवान प्यार करते हैं, उत्थे पता की गल है, ये गल कहें भी सोनू असं टिकट भी दे देंगे, सोनू सारा कुछ दे देंगे, कि थोड़ी सा पार्टी की गल करोगे, जिमें असी कहे साड़ी गल मनोगे, असी साडे वर्ग नौजवान जोड़े हूँ जजबाती ने, अभी थोड़ी थोड़ी गल नहीं मनते, अभी पंजाब की गल करा, असी आपके पंजाब के पुता थोड़ी गल क्या करा, उन्होंने ये लभे नहीं लाते, ठीक है। हुण जिहड़े एम एल ए जिन्हें भी बन गए, इन्हों मन के चल जो मर्जी इन्हों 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 कहा भी हाँ वो थोड़ा एम एल ए बना दिए, इन्हों पता इन्हों का एम एल ए बन का एक चौ सी भी वधिया गनमैन मिलने, वधिया गड्डियां मिलने, टट्ठे खूह पवे पंजाब, टट्ठे खूह पैन लोग, सानू तो अपनी जिंदगी अशो आराम की चाहिए है भाई, पंजाब दे विच हो कि नहीं सकता, अज कोई भी नौजवान पंजाब रहन नू तैयार नहीं, पंजाब दे कोले है कि नहीं हैगा, एड्डी जरखेज धरती पंजाब कोले होर किसे कोले नहीं हैगी दिखा दुनिया दे विच, पर पंजाब दे विच कोई रहन नू तैयार नहीं, सिर्फ और सिर्फ गंदी राजनीति करके। पाना सिद्धू तमाम मसले ते गलबात कीती है बड़े भावुक तरीके नाल, ते बड़े जज्बाती ढंग नाल, ते बड़ियां अहम गल्लां इन्हां ने कीतियां ने कि किस तरीके के हालातों के इस वक्त असीं हैगे आ, ते इहदे पिछे सियासत किड्डा वड्डा रोल अदा कर रही है। साफ तौर पर कह रहे हैं कि सियासी कारणां करके ते कुर्सियां करके पंजाब नू इस वक्त अजिहे हालातों के लिया के खड़ा कर दिता गया, ते साफ तौर पर यह भी कह रहे हैं कि भगवंत मान नू हर हाल के जवाब देना पवेगा कि आखिरकार बंदी सिंघां दे मसले ते चुप क्यों हैगे ने, फिलहाल देखना होगा कि आने वाले समय के किस तरीके इस वक्त जिहड़े हालात बने हुए हैं उन्होंने कोई हल निकलता है ज नहीं। तुसीं इस बारे की सोचते हो, अपने कमेंट अपनी टिप्पणियां सानू जरूर सांझे करो, इत्थे तुहाडे तों अगला नहीं है, बहुत बहुत धन्यवाद।